चंदनपुर नाम के एक खुशहाल गांव में आर्यन नाम का एक 18 वर्षीय युवक रहता था। आर्यन अनाथ था। उसकी माँ उसके जन्म के समय ही स्वर्ग से धार गई थी। जब आर्यन 9 साल का था तो उसके पिता लकड़ी काटने जंगल गए और फिर कभी वापस नहीं लौटे। उसके बाद आर्यन दुनिया में बिल्कुल अकेला रह गया। आर्यन गांव के किनारे एक पुरानी कच्ची झोपड़ी में जीवन बिताता था। उसके घर के पास ही गांव के मुखिया विक्रम और उनकी पत्नी सुमित्रा रहते थे। उनकी अपनी कोई औलाद नहीं थी, इसलिए आर्यन के पिता के लापता होने के बाद उन्होंने ही उसे अपने बेटे की तरह पाल पोस कर बड़ा किया। ये लो आर्यन बेटा, ताज़ा भोजन कर लो। अगर भूख और लगे तो बेझिझक मांग लेना। अरे काकी, मैं कब तक आप लोगों का सहारा लेकर जीता रहूंगा? अब तो मुझे खुद से लज्जा आने लगी है। अरे बेटा, ऐसी बातें क्यों करते हो? भले ही तुम हमारे सगे नहीं हो, पर इसका मतलब ये तो नहीं कि तुम हम पर कोई बोझ हो। अब आगे से ऐसा मत कहना और चुपचाप खाना खा लो। ये कहकर सुमित्रा वहाँ से चली गई। आर्यन ने शांति से भोजन किया। जब वो अपनी कुटिया से बाहर निकला तो सामने उसे मुखिया विक्रम दिखाई दिए। आर्यन उनके पास गया। बेटा आर्यन, काकी ने तुम्हें खाना खिला दिया ना? जी मुखिया जी, अभी अभी काकी आई थी और मैं भोजन करके ही निकला हूँ। हाँ, बहुत अच्छा। अब तुम युवा हो गए हो बेटे, तुम्हें अपना ध्यान रखना सीखना होगा। जी मुखिया जी, बचपन से अब तक आप दोनों ने ही मुझे संभाला है, पर अब मुझे आत्मग्लानि होती है। मैं अब कोई काम करना चाहता हूँ। इसमें बुरा मानने वाली क्या बात है बेटा? हमने तुम्हें सदैव अपना माना है, लेकिन अगर तुम्हारी इच्छा है तो सुनो। गांव का उत्तर वाला जंगल अब पहले जितना खतरनाक नहीं रहा। तुम वहां से जड़ी बूटियां या फल इकट्ठा कर सकते हो। जी मुखिया जी, मैं कल सुबह ही वहां जाऊंगा। अब समय है कि मैं अपने पैरों पर खड़ा हूं और आपकी सेवा कर सकूं। मुखिया जी ने मेरे लिए बहुत त्याग किया है। अब मैं खूब मेहनत करूंगा ताकि उन्हें अपनी संतान की कमी महसूस ना हो और वे हमेशा सुखी रहें। थोड़ी देर में वह घने पेड़ों के बीच पहुंच गया। वहां पहुंचकर उसने मन में सोचा, मुखिया जी ने मेरे लिए बहुत त्याग किया है। अब मैं खूब मेहनत करूंगा ताकि उन्हें अपनी संतान की कमी महसूस ना हो और वे हमेशा सुखी रहें। अभी आर्यन सोच ही रहा था कि उसकी नजर एक सफेद सारस पर पड़ी, जो उसे बहुत ध्यान से देख रहा था। अरे, ये सारस मुझे ऐसे क्यों ताक रहा है? इसका आकार तो अन्य पक्षियों से बहुत बड़ा है और इसकी आंखें कुछ डरावनी सी लग रही हैं। आर्यन ने अभी इतना ही कहा था कि वह सारस उड़कर उसके पास आ गया और मनुष्य की आवाज में बोला, मैं तुम्हें बहुत अच्छे से जानता हूँ। तुम्हारा नाम आर्यन है और तुम शिवराज के पुत्र हो। सारस को बोलता देख आर्यन के पैरों तले जमीन खिसक गई। वो कांपते हुए बोला, ये कैसे संभव है? तुम तो एक पक्षी हो, फिर इंसानों जैसी बातें कैसे कर रहे हो? शायद ये मेरा भ्रम है। भला कोई पक्षी कैसे बोल सकता है? नहीं, ये तुम्हारा भ्रम नहीं है, दिया है। मैं तुम्हारे पिता के सभी गुप्त रहस्यों को जानती हूँ। वे कुछ साल पहले इसी जंगल में आए थे और फिर कभी घर नहीं लौटे। मैं जानती हूँ उनके साथ क्या हुआ था। अरे तुम जो कोई भी हो, मैं तुम्हारी बातों पर विश्वास कैसे कर लूं? तुम कोई मायावी शक्ति भी तो हो सकते हो। कभी विचार किया है कि तुम इतने सालों से अकेले हो, पर गांव में कोई भी तुम्हारे पिता के बारे में बात तक नहीं करता? तुम्हारी मदद केवल मुखिया ही क्यों करते हैं? क्योंकि मैं सच जानती हूँ, तुम्हारे पिता अभी जीवित हैं और मुझे पता है वे कहाँ हैं। क्या मेरे पिताजी जीवित हैं? बताओ वे कहाँ हैं? मैं उनसे अभी मिलना चाहता हूँ। आर्यन को अचानक उस सारस से भय लगने लगा। उसके मन में शंका हुई। मुझे लगता है ये कोई राक्षस है जो मुझे लालच दे रहा है। कहीं ये मुझे हानि न पहुंचा दे। मुझे यहाँ से तुरंत भागना चाहिए। आर्यन तेजी से गांव की ओर भागा और हाफते हुए अपनी कुटिया में पहुंचा। तभी सुमित्रा उसके लिए दूध का गिलास लेकर आई और आर्यन को घबराया हुआ देखकर बोली, बेटा, अगर सेहत ठीक ना हो तो आराम करो। लो, पहले दूध पी लो और थोड़ी देर सो जाओ। आर्यन ने सच छिपा लिया। सुमित्रा ने ज्यादा सवाल नहीं किए और कमरे से बाहर चली गई। आर्यन लेट गया, पर उसे नींद नहीं आ रही थी। अगली सुबह जब वह उठा तो उसका डर कम हो गया था। उसने स्वयं से कहा, शायद मैं कल कुछ ज्यादा ही डर गया था, पर उस सारस की बातों में कुछ तो सच्चाई थी। गांव में वाकई कोई पिताजी का नाम नहीं लेता। जब भी मैंने मुखिया जी से पूछा, उन्होंने बात बदल दी।
आर्यन फिर से उसी स्थान पर पहुंचा। वह सारस वही उसका इंतजार कर रहा था। मुझे विश्वास था कि तुम आओगे, क्योंकि तुम्हारे अंदर भी अपने पिता शिवराज जैसी ही हिम्मत है। मैं सिर्फ इसलिए आया हूँ क्योंकि मुझे अपने पिता से मिलना है। तुम कह रही थी कि वे जीवित हैं। बताओ वे कहाँ हैं? अगर ऐसी बात है तो मैं तुम्हें अपार धन तक ले जा सकती हूँ। मगर तुम एक पक्षी होकर मेरी मदद कैसे कर सकती हो? मैं इस वन के हर कोने और हर गुप्त स्थान को जानती हूँ। सारस उड़ने लगा और आर्यन उसके पीछे चल पड़ा। वह उसे एक ऐसी गुफा के पास ले गया जो घनी झाड़ियों के पीछे छिपी थी। उस गुफा के बारे में गांव में किसी को पता नहीं था, क्योंकि वो हिस्सा बहुत खतरनाक माना जाता। गुफा के भीतर जाते ही आर्यन को एक बड़ा और भारी संदूक दिखा। इस संदूक में क्या हो सकता है? मैं इसे खोल कर देखता हूँ। ये जैसे ही आर्यन ने ढक्कन हटाया, उसकी आंखें फटी की फटी रह गईं। संदूक सोने, चांदी और कीमती रत्नों से भरा था। इतना सारा खजाना, ये किसका है? ये यहाँ क्या कर रहा है? आर्यन, पहले तुम धनवान बनो, फिर मैं बताऊंगी कि मैं इस श्राप से कैसे आजाद होऊंगी। जब तुम मुझे मुक्त कर दोगे तो मैं तुम्हें तुम्हारे पिता के पास ले जाऊंगी। मुझे उस दिन की प्रतीक्षा रहे। मैं तुम्हें जरूर आजाद करूंगा। लेकिन एक बात गांठ बांध लो, मेरे बारे में किसी को कानो कान खबर नहीं होनी चाहिए। अगर किसी को पता चला तो तुम अपने पिता से कभी नहीं मिल पाओगे। आर्यन वो संदूक लेकर किसी तरह अपने घर पहुंचा। उसने उसे एक कोने में छिपा दिया। थोड़ी देर बाद मुखिया विक्रम और सुमित्रा भोजन लेकर आए। जब मुखिया की नजर उस संदूक पर पड़ी तो वे चौंक। आर्यन बेटा, ये संदूक यहाँ कैसे आया? इसमें क्या है? आर्यन घबरा गया। उसे समझ नहीं आया कि क्या कहे। तभी सुमित्रा ने संदूक खोला और हीरे जवाहरात देखकर दंग रह आर्यन, गई। तुम्हारे पास ये सब कहाँ से आया? आर्यन सच बताना चाहता था, पर उसे सारस की चेतावनी याद आ गई। उसने मनगढ़ंत कहानी सुनाई। मुखिया जी, मैं जंगल में लकड़ियां काटते हुए बहुत दूर निकल गया था। वहां मुझे एक पुरानी गुफा मिली जहां ये संदूक लावारिस पड़ा था। मुखिया विक्रम का चेहरा सफेद पड़ गया। आर्यन, तुमने ये अच्छा नहीं किया। ये शाही खजाना हो सकता है। अगर राजा को पता चला तो वो हमें दंड देगा। मुखिया के मन में बहुत डर बैठ गया था। इससे पहले कि राजा के सैनिकों को खबर लगे कि किसी ने उसका धन चुराया है, हमें स्वयं इसे दरबार में ले जाकर सौंप देना चाहिए। आर्यन ने सोचा, अब मुखिया जी को कैसे समझाऊं कि ये राजा का नहीं है? ये तो मुझे वो सारस ने दिया है। लेकिन अगर मैंने सारस का नाम लिया तो पिताजी से मिलने का रास्ता बंद हो जाएगा। मेरे लिए धन से ज्यादा पिताजी जरूरी हैं। आर्यन ने मुखिया की बात मान ली। आर्यन ने संदूक सिर पर उठाया और वे दोनों राजमहल की ओर चल दिए। दरबार में पहुंचकर मुखिया ने राजा से कहा, महाराज, ये युवक मेरा पड़ोसी है। इसे वन में एक गुफा से ये खजाना मिला। हमें लगा कि ये आपका है, इसलिए हम इसे आपके पास ले आए। राजा बहुत लालची था। वो समझ गया कि ये उसका नहीं है। फिर भी उसने मन में सोचा, ये खजाना मेरा नहीं है, पर जब खुद चलकर आया है तो इसे जाने क्यों दूं? मैं इन लोगों को थोड़ा इनाम देकर विदा कर देता हूँ। हाँ। राजा बोला, हाँ, ये मेरा ही खोया हुआ खजाना है। तुम दोनों ने बहुत ईमानदारी दिखाई है। मैं तुम पर प्रसन्न हूँ। राजा ने सैनिकों को आदेश दिया, इस संदूक को शाही तिजोरी में रखो और इन दोनों को इनाम के तौर पर स्वर्ण मुद्राएं भेंट कर। वे दोनों घर लौट आए। आर्यन ने अपना इनाम भी मुखिया को दे दिया।